الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم آت نفسي تقواها وزكها فانت خير من زكاها انت وليها ومولاها اما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما وقال عز من قائل سبحانه وتعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا وقال عز من قائل سبحانه وتعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں خوبصورت دین دیا ہے یہ ایک نظام زندگی ہے اس کا ایک پورا تربیتی پروگرام ہے انسان کی انفرادی زندگی سے لے کر اجتماعی زندگی تک ایک اصلاح اور انقلاب کا یہ عظیم پروگرام قرآن و سنت کی روشنی میں ہماری یہ تربیت کرتا ہے کہ جہاں انسان کے اندر نیکی کا شوق ہونا چاہیے وہاں انسان کے اندر برائی کا خوف بھی ہونا چاہیے۔ آج کے اس معاشرے میں ایک بہت بڑا خلا، ایک بہت بڑی کمی اور ایک بہت بڑا نقص یہ نظر آتا ہے۔ ایک طرف ہماری مسجدیں بھی آباد ہیں اور دوسری طرف جوئے کے مراکز بھی آباد ہیں۔ ایک طرف ہم رکوع و سجود کے ساتھ اللہ کو راضی بھی کرتے ہیں اور دوسری طرف شیطان کو بھی ناراض نہیں ہونے دیتے۔ بڑے ہی شوق کے ساتھ ہم نیکیوں کے محل تعمیر کرتے ہیں اور پھر بعض دفعہ یوں لگتا ہے کہ اس سے دو گنا جذبے کے ساتھ ہم گناہوں کی کدال پکڑ کر نیکیوں کے اس محل کو زمین بوس بھی کر دیتے۔ اس لیے تاکہ مجھے اور آپ کو یاد دہانی ہو جائے، تذکیر ہو جائے، ہمیں اثر نو اللہ کا پیغام یاد ہو جائے، آج کی ہماری ملاقات کا خوبصورت عنوان منتخب کیا ہمارے عرفان بھائی نے، اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے، ایک نیکی ایک برائی ڈھیر تباہی۔ سب سے پہلا اصول یہ ذہن میں رکھیے کہ اس کے پیچھے بنیادی فیکٹر یا بنیادی سبب اور بنیادی وجہ کیا ہے۔ آخر ہم کیوں اتنے دلیر ہو جاتے ہیں کہ نیکیوں کے ساتھ ساتھ برائیاں بھی جاری رکھتے ہیں؟ بلکہ مجھے یاد پڑتا ہے بہت اچھی طرح سے
एक साहिब को मैंने नसीहत की, उम्रे के बड़े शाइक थे, हज पे जाते थे और बाकायदा काफिले भी लेकर जाते थे। काफ़ी सारी कंप्लेंट्स और बहुत सारे लोगों की शिकायत मेरे पास जमा थी। एक इस्लामी अखुवत और इस्लामी महब्बत के नाते मैंने उन्हें नसीहत करना चाही, अलहदगी में समझाना चाहा कि ये अल्लाह के मेहमान होते हैं, यहाँ आप कुछ बात करते हैं, वहाँ कुछ और सिलसिला होता है। नेकी के इस सफ़र में इस गलत बयानी से बहुत परेशानी होती है लोगों को, तो आपको ऐसा सिलसिला जेब नहीं देता। उन्होंने जो मुझे जवाब दिया मेरे लिए बड़ा हैरान कन था, और मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि हमने नेकियों को किस माना में लिया हुआ है। उसने मुझे सीधा ही ये बात कही कि देखिए, आप खुद ही तो बताते हैं कि इंसान जब हज उमरा कर लेता है तो वो ऐसे हो जाता है जैसे माँ के पेट से आज पैदा हुआ है, गुनाहों से साफ हो जाता है, मुबर्रा हो जाता है। तो मैं तो हर साल उमरा करता हूँ, तो अगर मुझसे कोई कमी कोताही हो भी जाती है तो उम्रे से और हज से मेरे गुनाह साफ हो जाते हैं। गोया हमारे उस मोहतरम ने अपनी ज़ुबान से इस बात का अगरचे इजहार न किया, लेकिन अपने इस जवाब से उसने यही कहा कि हमारी नेकियां गुनाह करने का हमें सर्टिफिकेट देती हैं। जो जोहर की नमाज पढ़ता है, असर तक उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं, और वो ये समझता है कि अब मेरे वजू से गुनाह माफ़ तो हो ही गए हैं, तो नए सिरे से फिर गुनाह करता हूँ। इस तरह के हमारे तसव्वुरात हैं। बल्कि एक शख्स ने अपनी बीवी को 4-5 दफा तलाक दी। लाहौर शहर का वो अच्छा बज़ाहिर संजीदा पढ़ा लिखा इंसान मालूम होता था, तो मैंने उससे कहा कि 4-5 दफा तलाक देने के बाद भी आपने अपनी बीवी को घर में रखा हुआ है, शरीयत तो तीसरी तलाक को फाइनल कहती है। उसका जवाब भी मेरे लिए किसी इंकशाफ से कम न था। कहने लगा, आप खुद ही तो बताते हैं कि तौबा करने से सब गुनाह माफ हो जाते हैं, तो मैंने तो तलाकें दे के तौबा कर ली, तो इसलिए अब मैंने उसको आबाद रखा हुआ। इससे आप अंदाजा कीजिए कि हम तौबा को, नेकी को, नमाज को, उम्रा को, हज को, ज़कात को, इन्फाक को, इस्तिग़फ़ार को, तस्बीह को, सुभान अल्लाह को, दुरूद शरीफ को, इस तरह की रूहानी मामूलात को अपनी इस्लाह की बजाय अपने गुनाहों का लाइसेंस समझते हैं कि मेरे पास तो ये नेकियां हैं ना, लिहाजा मैं अगर कोई 2-4 गुनाह कर भी लेता हूं तो क्या फर्क पड़ता है। आइए आज हम अल्लाह की तौफीक से अपने आप को सबसे पहले और उसके बाद आपको रिमाइंड करवाना चाहते हैं कि क्या फर्क पड़ता है। सबसे पहला फर्क ये पड़ता है कि इंसान जब भी गुनाह करता है, उस गुनाह की वजह से उसके दिल के ऊपर एक दाग लगता है। अगर वो उससे ताइब नहीं होता है तो वो दाग बढ़ता चला जाता है,
वो दोबारा गुनाह करता है, दाग और बढ़ जाता है। वो सेबारा गुनाह करता है, दाग और बढ़ जाता है। जैसे जैसे वो गुनाह करता जाता है, दाग और धब्बे बढ़ते चले जाते हैं, हत्ता कि वो दाग और धब्बे बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँच जाते हैं कि उसका दिल जंग आलूद हो जाता है और अल्लाह के दीदार से क़यामत के दिन ऐसे दिल को महरूम कर दिया जाता है। कल्ला बल ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم। आगाह रहो, इन्हीं के आमाल की वजह से इनके दिलों के ऊपर जंग चढ़ चुके हैं, जिसका नतीजा ये होगा कि इन्हें अपने रब के दीदार से महरूम कर दिया जाएगा। न सिर्फ ये कि कबीरा गुनाह तो बहुत ही खतरनाक हैं। गुनाहों की दो किस्में हैं, एक कबीरा और एक सगीरा। कबीरा की जमा कबाइर है और सगीरा की जमा सगाइर है। अल्लाह ताला आपको अजर अजीम दे। मुझे मुकम्मल आपकी तवज्जो चाहिए, जैसा कि आपने माशाल्लाह तवज्जो की हुई है। अल्लाह ताला आपको बहुत बरकतों से नवाजे। तो कबीरा गुनाह की जमा है कबायर और सगीरा की जमा है सगायर। हर वो गुनाह जिसके ऊपर अल्लाह ने लानत की हो, हर वो गुनाह जिसके बारे में अल्लाह ने कहा हो कि जिसने ये गुनाह किया उसका ठिकाना जहन्नम है, हर वो गुनाह जिसके ऊपर अल्लाह ने हद मुतय्यन की हो, हर वो गुनाह जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी ने कहा हो कि वो मेरी उम्मत में से नहीं है जिसने ये गुनाह किया, हर वो गुनाह जिसके बारे में कुरान और हदीस में ये आया हो कि जिसने ये गुनाह किया उसके ऊपर जन्नत हराम है, हर वो गुनाह जिसके बारे में कुरान और हदीस में ये आया हो कि जिसने ये गुनाह किया उसके ऊपर जन्नत की खुशबू भी हराम है, हर वो गुनाह जिसके बारे में कुरान और हदीस में इस तरह के अल्फाज आए हों कि जिसने इस गुनाह के इर्तिकाब किया उसके ऊपर अल्लाह का गज़ब है, अल्लाह उसके ऊपर नाराज़ है, ये बड़ी बड़ी अलामात हैं। जिस गुनाह के बारे में ये वईदें पाई जाती हों उस गुनाह को हम कबीरा गुनाह कहते हैं। और ये उसूल हमेशा जहन में रखिए, जुम्हूर अहले इल्म के नज़दीक नमाज से, रोज़े से, उम्रा से कबीरा गुनाह माफ़ नहीं होते हैं। दोबारा मैं अर्ज़ करता हूँ, जो कबीरा गुनाह हैं वो सिर्फ़ नमाज पढ़ लेने से, सिर्फ़ रोज़ा रख लेने से, सिर्फ उम्रा कर लेने से वो माफ़ नहीं होते हैं। क़ुरान मजीद में इसकी दलील है और अहादीस मुबारक में सही मुस्लिम में भी इसकी वाज़ह दलील मौजूद है। क़ुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन तज्तनिबू कबाइरा मा तुनहून अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम व नुदख़िलकुम मुदख़लन करीमा। इन जो है इसको अरबी ज़ुबान में हरफ़ शर्त कहते हैं, शर्त के बाद जवाब शर्त होता है। तो जवाब शर्त उस वक़्त तक पूरा नहीं होता जब तक आप शर्त पूरी नहीं करते। इन तज्तनिबू, अगर तुम बच के रहोगे, कबाइरा मा तुनहूना अन, उन बड़े बड़े गुनाहों से जिनसे तुम्हें मना किया जा रहा है, नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम, अगर तुम उन बड़े बड़े गुनाहों से बच कर रहोगे तो हम तुम्हारी छोटी छोटी बुराइयां मिटा देंगे। मैं ये चाहूंगा कि आपने इस आयत मुबारका का बड़ी गहराई के साथ मुताला करना है, बार बार इसको पढ़ना है ताकि आपके सामने ये मसला वाज़े हो जाए। ये अल्लाह ताला ने एक जगह पे नहीं, मुतअद्दिद मकामात पे बयान किया है।
सूरह निसा पांचवा पारा है और आयत नंबर 31। इन तज्तनिबु कबाइर मा तुनहून अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा। अगर तुम कबाइर गुनाहों से, बड़े बड़े गुनाहों से जिनसे तुम्हें मना किया गया है बचोगे तो हम तुम्हारी बुराइयां मिटा देंगे और तुम्हें इज्जत वाली जगह यानी जन्नत का दाखिला अता फरमाएंगे। गोया के जो सगीरा गुनाह हैं वो नमाज पढ़ने से माफ़ हो जाते हैं, रोज़ा रखने से माफ़ हो जाते हैं, उम्रा करने से माफ़ हो जाते हैं, हज करने से माफ़ हो जाते हैं। और जो कबीरा गुनाह हैं, चोरी, डकैती, जिना, शराब नोशी, बद किरदारी, झूठ, धोखा, फ्रॉड, ज़ुल्म व सितम, वालिदैन की नाफरमानी और इससे बढ़ के फिर बिदअत, कुफर और शिर्क, इस तरह के जो बड़े बड़े गुनाह हैं ये सिर्फ नमाज पढ़ लेने से माफ़ होते ही नहीं हैं। ये हमारी गलत फहमी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ नमाज की फजीलत बयान की सही मुस्लिम में, वहाँ आपने ये शर्त लगाई, अस्सलावातुल खम्स वल जुमुआ इलल जुमुआ कफारातुल लिमा बैनहुन्ना, पांचों नमाजें और एक जुमे से लेके अगले जुमे तक ये दरमियान के गुनाहों को मिटा देते हैं। मजतना बल कबाइर औ मजतुनी बल कबाइर, बशर्ते के इंसान कबीरा गुनाहों से बच कर रहे। इस हवाले से दूसरी गलत फहमी हमें इसका इजाला कर लेना चाहिए कि कबीरा गुनाह कैसे माफ़ होते हैं। कबीरा गुनाह माफ़ होते हैं छोड़ देने से, नदामत से, आंसू बहाने से, वादा करने से आइंदा नहीं करूंगा और मुस्तकिल तौबा करने से। जब तक उससे तौबा नहीं है तो कबीरा गुनाह मुस्तकिल तौबा के बगैर, छोड़े बगैर, नदामत के बगैर, आंसू बहाए बगैर रब्बे करीम उनको माफ़ नहीं करता है। मेरा और आपका एक दूसरा सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे अंदर से गुनाहों का खौफ ख़त्म हो गया है, बल्कि ओवरऑल शायद मजमूई तौर पर खौफ ही ख़त्म हो गया है। उम्मीद, उम्मीद और उम्मीद, बल्कि उम्मीद भी नहीं खुशफहमी, शायद खुशफहमी भी नहीं गलत फहमी, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में झूठी आरजुएं कहा है, झूठी आरजुएं, झूठी तमन्नाएं, जो यहूद करते थे, जो ईसाई करते थे। यहूद और ईसाइयों का ये मामूल था, वह अपने आप को रब्बे करीम के चहेते समझते थे और इस कदर बदबख्त और सख्त दिल और पत्थर दिल हो चुके थे, उनकी कसावते कल्बी और शिकावत का ये आलम हो चुका था कि जनाब ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बैतुल मक़दिस के सामने पत्थर मार मार के शहीद कर दिया, जनाब ईसा को अपने तौर पे सूली के ऊपर लटका दिया, जनाब मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ हर किस्म का तूफान बदतमीजी मचा दिया, अंबिया को शहीद किया, उनकी गुस्ताखियां की, इसके बावजूद कहते थे कि हम जन्नत में जाएंगे, हमें जहन्नम का कोई खौफ नहीं है। बाकायदा उनकी ये कैफियत थी और कुछ उससे मिलती जुलती हमारी हालत हो चुकी है। अल्लाह मेरी और हमारे मुसलमानों की इस्लाह फरमाए। जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरबियत नहीं की थी। हम गुनाह करके कहते हैं कि हमें कोई खौफ नहीं है, अल्लाह अहले ईमान की ये अलामत बयान करता है
कि वो नेकियां करके डरते हैं कबूल हो कि ना हो, कबूल हो कि ना हो। आप कुरान मजीद की आयात पढ़ें, सहाबा की जिंदगियां देखें, तो हमें उनकी जिंदगियों में खौफ छाया हुआ नजर आता है। बाकायदा अहले इल्म ने इस मसला को डिस्कस किया है कि इंसान में खौफ ज्यादा होना चाहिए या उम्मीद ज्यादा होनी चाहिए। वल्लाहु आलम, महसूस यूं होता है कि दोनों चीजें होनी चाहिए, बराबर बराबर होनी चाहिए, और जिंदगी में खौफ का गलबा ज्यादा होना चाहिए। जब खौफ का गलबा ज्यादा होगा तो मरते हुए और क्यामत के दिन अल्लाह सारे खौफ खत्म कर देगा। अगर दुनिया में खौफ नहीं होगा तो मरते हुए और आखिरत में सारे ही खौफ जमा हो जाएं। कुरान मजीद की आयात बयीनात आप पढ़ें तो यही महसूस होता है, सहाबा की जिंदगियों से भी यही महसूस होता है। चंद एक आयात मैं आपके सामने रखता हूँ, आप मेरे साथ उनका तर्जमा सुने और उसकी रोशनी में सहाबा की जिंदगी देखें, आपको अंदाजा होगा कि उनकी जिंदगी में कितना खौफ था। और उसके बाद फिर आपने और मैंने अपने आप को देखना है और जायजा लेना है कि मेरी जिंदगी में खौफ नाम की कोई चीज पाई जाती है। कुरान मजीद वो सूरह मुबारक जो हमारे सिलेबस का हिस्सा है ना, उस सूरत में अल्लाह कहते हैं ईमान वाले तो होते ही वो हैं जिनमें खौफ भी होता है शौक भी होता है। अल्लाह के अजाबों का खौफ होता है, जहन्नम का खौफ होता है, नेकियों का शौक होता है, जन्नत का शौक होता है। ये दोनों चीजें मौजूद हैं तो ईमान है। अगर दोनों में से कोई एक स्किप हो गई, बंदा मायूस इतना हो गया कि वो बिल्कुल शैतान के हत्थे ही चढ़ गया, तो फिर भी ईमान नहीं है। और बंदा न डर इतना हो गया कि खौफ ही ना रहा, तो फिर भी साहिब ईमान नहीं है। दोनों चीजें पाई जाएं और एक तवाजुन और बैलेंस में पाई जाएं और कुछ ना कुछ खौफ गालिब ही हो, तो ये साहिब ईमान है। يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون। मेरे ईमान वाले बंदे वो हैं, इससे पहले कलमा हसर है। कलमा हसर ये होता है जब आप यूं कहें नथिंग बट दिस, बस यही है, इसके अलावा और कोई बात नहीं। إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون। ईमान वाले तो सिर्फ वो लोग हैं जब हमारी आयात सुनते हैं तो सजदे में गिर पड़ते हैं, पेशानियां जमीन पर टेक देते हैं, रब की तस्बीहें बयान करते हैं, उनमें तकब्बुर नहीं होता। ततजाफा जुनूबहुम अनिल मगाजी यदउन रब्बहुम खौफन व तमा, वो अपने बिस्तर पर लेटे होते हैं तो अपने बिस्तरों से अचानक उठ के अलहदा हो जाते हैं, बेचैन मुस्तरिब हो जाते हैं और अपने रब को खौफ की वजह से और जन्नत की उम्मीदें लेके उससे दुआएं करने लग जाते हैं। ये मेरे अहले ईमान बंदे होते हैं। फला तअलम नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन, किसी को कुछ पता नहीं है
कि इनके रब ने ऐसे बंदों के लिए जन्नत में वो कुछ तैयार किया हुआ है कि जिसको देख के इनकी आंखें ठंडी हो जाएंगी। जज़ा बिमा कानू यअमलून, ये उनके आमाल का सिला होगा। अब्दुल्लाह इब्न शद्दाद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु व अर्ज़ा सहाबी रसूल हैं, जलीलुल क़दर सहाबी हैं, बिस्तर पे लेटे हुए हैं, अचानक उठ के बैठ जाते हैं, एक एक आयत की तफसीर अल्लाह के पैगंबर के सहाबी की ज़िंदगी में नज़र आती है। उठ के बैठ के कहते हैं, अल्लाह तूने जहन्नम कैसी मखलूक बनाई है कि मैं जब उसको याद करता हूँ तो मेरी नींद उड़ जाती है। सारी रात बाज़दफ़ा ये कहते हुए गुजार देते। जनाब अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु रब्बे करीम से बातें कर रहे हैं, रोए जा रहे हैं, आंसू हैं कि कतरे बन के मोतियों जैसे रुखसारों पे बहे जा रहे हैं, सिसकियां हैं कि रुकने का नाम नहीं लेती। पूछने वाले कहते हैं, अबू हुरैरा आप इतना क्यों रोते हैं, आप इतना क्यों रोते हैं? जनाब अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, वल्लाहि मा अबकी अला दुनियाकुम हाज़िही, अल्लाह की कसम है मेरे दिल में तुम्हारी दुनिया का कोई गम नहीं। मुझे ये गम नहीं है कि मेरी दुनिया रह गई, मुझे ये गम नहीं है मेरी औलाद का क्या होगा, मुझे ये गम नहीं है मैं दुनिया छोड़ के जा रहा हूँ। वलाकिन वलाकिन, लेकिन मुझे एक ही डर है, बुअद सफरी व किल्लत ज़ादी, जो मेरा सफ़र शुरू होने वाला है वो बड़ा लंबा है और उस सफ़र के अंदर मेरे पास सामान बड़ा थोड़ा है। सफ़र लंबा है, सामान थोड़ा है। ये वो अबू हुरैरा हैं हमारे हुस्न ज़न के मुताबिक ज़िंदगी में जिन्होंने कोई कबीरा गुनाह नहीं किया। मस्जिद नबवी के अंदर इनकी सुबहें गुजरी, मस्जिद में इनकी शामें गुजरी, रियाजुल जन्ना में इन्होंने रुकू किए, सुजूद किए, अल्लाह के पैगंबर की रफाकत में ज़िंदगियां गुजारी, रात के तीन तीन हिस्से किए, एक हिस्से के अंदर इबादत करते थे, एक हिस्से के अंदर पैगंबर की हदीसों को याद करते थे, एक हिस्से के अंदर आराम करते थे, कमाने की भी फिक्र कुछ नहीं की। तीन तीन दिन भूखे और प्यासे नडाल हो के जब जिस्म साथ न देता, गिरने लगते तो उस दरवाजे पे गिरते जहां से अल्लाह के पैगंबर का गुजर होता था। يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون يخافون ربهم من فوقهم अपने ऊपर अर्शे मुअल्ला पे मुस्तवी अपने रब से ईमान वाले डरते ही रहते हैं। यखाफून सूअल हिसाब, ईमान वाले डरते रहते हैं कहीं हमारा हिसाब बुरा ना हो जाए। अल्लज़ीना युतून मा आतौ व कुलूबुहुम वजिला أنهم إلى ربهم راجعون, मेरी राहों में देते हैं और उनके दिल दहल रहे होते हैं, पता नहीं कबूल होगा कि नहीं होगा, कबूल होगा कि नहीं होगा। सहाबा की पूरी जिंदगी आपको इसी का नक्शा नजर आएगा, यही सूरत यही तस्वीर नजर आएगी। आयशा सिद्दीका ताहिरा मुतहरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा व अर्ज़ाह कहती हैं, लैतनी कुंतु नस्यम मनसिया, काश मैं भूली बसरी कोई चीज होती, ना दुनिया में आती ना मुझे हिसाब देना पड़ता। जनाबे उमरे फारूक रज़ी अल्लाहु ताला जिनके बारे में काफिर भी मानने पे मजबूर हो गए कि इस्लामी तारीख में एक उम्र और होता तो कुफर का कला कमा हो चुका होता। जनाबे उमरे फारूक रज़ी अल्लाहु ताला
जिनको अल्लाह के पैगंबर ने मुल्हम और मुहदस कहा, उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन जिनके मशवरे को पसंद करते हुए अल्लाह ने उसे कुरान और दीन का हिस्सा बना दिया, जनाब उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन जिनको अल्लाह के नबी ने रब से मांग मांग के लिया, इनका ये आलम है जब रब के पास जा रहे हैं अपने बेटे और साहिबजादे से कहते हैं, बेटा बेटा मेरे रुखसार को जमीन पे रख दो, जमीन पे रगड़ने लगते हैं, कहते हैं वैलुल लक व वैलुल उम्मक इल्लम यूफर लक या उमर, खत्ताब के बेटे उमर अगर तेरे गुनाह माफ ना हुए तो तू भी तबाह और तेरी मां भी तबाह हो जाएगी। والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما। अहले ईमान ये दुआएं करते हैं, अल्लाह हमसे जहन्नम का अजाब हटा देना। इन्नहा साअत मुस्तकर्रम व मुकामा, थोड़ी देर वहां रुकना पड़े तो बुरी जगह है, ज्यादा देर वहां रिहाइश करनी पड़े तब भी बहुत बुरी जगह है। बल्कि अहले ईमान जब जन्नत में चले जाएंगे और अपने माजी को याद करेंगे, आपस में गपशप कर रहे होंगे, तो क्या कहेंगे? वो यही कहेंगे कि अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें क्यामत की मुश्किलों से निजात दे दी और जन्नत के दायमी घर के अंदर जगह दे दी। और साथ ये कहेंगे कि हम जब दुनिया में रहते थे मुश्फिकीन डरे डरे रहते थे, उस डर का आज हमें यह फायदा हुआ है कि अल्लाह ने हमें जहन्नम के गर्म अजाबों से बचा लिया है। इन्ना नखाफु मिन रब्बिना यौमन अबूसन कंतरीरा فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا। हम डरते रहते थे, अल्लाह कहते हैं उनके डरने की ये बरकत हुई कि अल्लाह ने उनके चेहरों पे रौनकें लगा दी हैं, वो चौदहवीं के चांद की तरह चमक रहे हैं और उनके दिलों को खुशियों से भर दिया है। तो पहली बात मैंने आपके सामने ये रखी, हमारे माशरे में बुराई के बारे में ये गलत तसव्वुर पाया जाता है कि कोई मसला नहीं है, वो तो नमाज से, रुकू से, दो रकतों से, एक उमरे से, एक तवाफ से माफ हो जाती है, लिहाजा ये कोई मसला ही नहीं है। हमारे यहाँ दूसरी गलत फहमी ये पाई जाती है कि जो फजीलत की अहादीस बयान की जाती हैं, नमाज की फजीलत, रोज़े की फजीलत, हज की फजीलत, वो बजा हैं, हमारे ईमान का हिस्सा हैं, लेकिन उनमें जो शर्त लगाई गई है कि इनसे गुनाह तब माफ़ होंगे जब तुम कबीरा गुनाहों से बचोगे, बिलउमूम उस शर्त को बयान नहीं किया जाता या उसकी वजाहत नहीं की जाती, जिस वजह से हमारे माशरे के बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि नेकियों से कबीरा गुनाह भी खुद माफ़ हो जाते हैं, हालांकि वो खुद माफ़ नहीं होते हैं, उनके लिए मुस्तकिल तौबा और उनको छोड़ने की ज़रूरत होती है। तीसरी बात जो मैंने आपके सामने रखी कि हम ये समझते हैं कि जो उम्मीद है बस ये होनी चाहिए, अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, उसका फजल बहुत ज्यादा है, उसके कर्म की कोई हद नहीं है, और ये भी हमारे ईमान का हिस्सा है,
लेकिन उस उम्मीद का गलत मतलब हम ये समझते हैं कि अल्लाह की रहमत वसी है इसलिए गुनाह करो, रहमत वसी है और जिना करो, रहमत वसी है और चोरियां करो, रहमत वसी है और करप्शन करो, रहमत वसी है और डाके डालो, रहमत वसी है और गंद देखो, रहमत वसी है और धोखे दो, रहमत वसी है और कत्ल गारत करो, रहमत वसी है फसाद बर्पा करो, रहमत वसी है मिंबरों मेहराब पे भी गालियां देते रहो, नफरतों के व्यापारी बन जाओ, रहमत वसी है फलां भी कर लो फलां भी कर लो। इमाम इब्ने क़य्यिम अल-जौज़िया रहिमहुल्लाह ने बहुत खूबसूरत वजाहत की। इमाम इब्ने क़य्यिम फरमाते हैं रहमत वसी है का मतलब ये होता है उसकी रहमत बड़ी वसी है, वो काम करो जिनसे तुम्हें रहमत मिले। रहमत के वसी होने का मतलब यह है कि तुमने 40 साल गुनाह कर लिए हैं, अब तो छोड़ दो, वापस आ जाओ, वापस आओगे रहमत वसी है वो तुम्हें माफ कर देगा। क्या ख्याल है आपका, अगर कोई कॉलेज, कोई यूनिवर्सिटी, कोई स्कूल स्कॉलरशिप का ऐलान करे और ये कहे कि हमारे पास बड़े स्कॉलरशिप हैं जिसके इतने नंबर हैं उसके लिए भी स्कॉलरशिप, जिसके इतने नंबर हैं उसके लिए भी स्कॉलरशिप, जिसके इतने नंबर हैं उसके लिए भी स्कॉलरशिप, जिसके इतने नंबर हैं उसकी भी फीस माफ, कितना बदनसीब होगा वो तालिबे इल्म जो ये कहे कि इस कॉलेज में तो बड़े स्कॉलरशिप हैं, पढ़ने की जरूरत ही क्या है। हालांकि कॉलेज वालों का मतलब क्या है कि कुछ तो मेहनत करो, कुछ लेके आओ, बाकी हम तुम्हारे साथ कोऑपरेट करेंगे, मदद करेंगे, फाइनेंस करेंगे, सपोर्ट करेंगे, हमारे पास बहुत सारे इम्कानात हैं, आप पूरे कुरान मजीद को पढ़ लें, हम तो इतने बदनसीब वाके हुए हैं कि जिस आयत में अल्लाह ने अपनी रहमत का तज़किरा किया है उस आयत के कॉन्टेक्स्ट और सियाक को सिबाक को भी हमने पूरा नहीं देखा है। अगर हम उसे ही पूरा देख लें तो हमारी ये गलत फहमी दूर हो जाएगी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जहां अपनी रहमत का तज़किरा किया और ये कहा कि मेरी रहमत बड़ी वसी है, वहां क्या कहा है ये आप कुरान ही के अल्फाज से सुन लीजिए और पूरा सुन लीजिए। दुआ किया करें अल्लाह कुरान से हमारे रिश्ते मजबूत कर दे। ये सारे मसाइल कुरान से दूरी की वजह से हैं और कुरान ना फहमी की वजह से हैं या कम फहमी की वजह से। قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ। इनसे कह दीजिए मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों पे ज्यादतियां की हैं, अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना, बेशक अल्लाह सब गुनाह माफ कर देता है, न उसके बख्शने की कोई हद है न उसकी रहमतों की कोई इंतहा है। बदनसीबी है मेरी और आपकी कि हम यहां पढ़ के रुक जाते हैं। इसी सूरा में, इसी पारा में, इसी सफे के ऊपर अगली आयत नहीं पढ़ते, देखते ही नहीं क्या है। और इस आयत का मतलब आप चोर को रोकें चोरी ना करे, वो कहते हैं रहमत बड़ी वसी है। शराबी को समझाएं शराब छोड़ दें, वो कहते हैं छोड़ें, अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है। बदकारी पे लगे हुए इंसान को समझाएं, वो कहता है अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है। एक नौजवान बेटे से कहें मस्जिद में आओ, नमाज छोड़ना कबीरा गुनाह, कहता है अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है। किसी भाई को, किसी बहन को समझाएं अपने मोबाइल से गंदी तस्वीरें और ये गंद खत्म कर दो, वो कहता है अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है। वसी है कोई शक नहीं, किस लिए वसी है कि और गुनाह करो। खूब कुरान से पूछ लें, ये भी आपने आयत पढ़नी है जाके,
पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह ताला। 24वां पारा है, सूरह ज़ुमर है, और ये उस सूरह की आयत नंबर 53 है, और अगली तीन आयतें आप पढ़ लें, चार, तो सारी गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी। وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون। वापस आ जाओ, उसकी रहमत बड़ी वसी है। आइंदा मान के चलो, उसकी रहमत बड़ी वसी है। देखना अगर तुम वापस ना आए और इन गुनाहों की दुनिया में तुम्हारी पकड़ हो गई, फिर तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा। وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ। इतनी खूबसूरत बातें जो मैंने तुम्हें कुरान में बताई हैं, इनके पीछे चलना शुरू कर दो। कहीं ऐसे ना हो कि अचानक मेरी पकड़ आ जाए और तुम्हें उसका एहसास तक ना हो। أنت قول نفس يا حسرت على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين। देखना अगर तुम वापस ना आए तो कहीं पछता के तुम्हें ये कहना ना पड़े, हाय अफसोस मर जाऊं मैं, मैंने अल्लाह की जनाब में बड़ी कोताहियां की, मैं तो मजाक ही करता रहा। कहीं तुम्हें पछता के ये ना कहना पड़े, अगर अल्लाह मुझे हिदायत देता तो मैं भी डर डर के रहता। या कहीं तुम्हें ये ना कहना पड़े, अजाब को आंखों के सामने देख के, काश मुझे एक मौका और मिल जाए तो अब मैं नेक हो जाऊंगा। ये अल्लाह की आयात है। यहां से पूरा सियाको सिबाक समझ में आता है रहमत की वसत का। टाइम कितना बाकी शेख साहब? ठीक है इंशाअल्लाह ताला। जिसको हम पूरी तरह से समझ नहीं पाए, या शैतान ने हमें वसवसों के अंदर मुबतला कर रखा है, तो यहां तक नेकी के तसव्वुर के रेफरेंस से तीन बुनियादी गुमराहियां और शैतानी वसवसे जो हमारे माशरे में पाए जाते हैं वो मैंने आपके सामने क्लियर किए। एक चौथा वसवसा बहुत खतरनाक है, और उस पर कुछ देर मैं ज्यादा रुक के इस आखिरी पॉइंट पे अपनी गुफ्तगू को कुछ और हवालों से आपको कुरान और सुन्नत की बातें बता के इजाजत लूंगा। एक चौथा खतरनाक किस्म का वसवसा जो पाया जाता है वो ये पाया जाता है कि जो लोग बड़े गुनाहों से बचते हैं उनके यहां ये तसव्वुर है कि छोटे छोटे गुनाह की तो खैर होती है। इस हद तक ये ठीक है कि छोटे छोटे गुनाह अल्लाह ताला माफ कर देते हैं, और वो गुनाह अल्लाह तौबा के बगैर वुजू और नमाज की बरकत से ही माफ कर देते। إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما। अगर बड़े बड़े गुनाहों से तुम बचते रहो तो छोटी छोटी तुम्हारी बुराइयां हम मिटा भी देंगे और तुम्हें इज्जत वाली जगह यानी जन्नत का दाखला भी अता कर देंगे। الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش
إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. ایمان والے بڑے بڑے گناہوں سے اور بے حیائی سے بچتے ہیں، ہاں چھوٹی چھوٹی غلطیاں ان سے ہوتی رہتی ہیں، کوئی شک نہیں ہے کہ ان چھوٹی چھوٹی غلطیوں کے لیے تو اللہ کی مغفرت بہت وسیع ہے. انہی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کے بارے میں آتا ہے، ان الحسنات یذہبن السیئات اقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل. نماز دن کے اطراف میں رات کے کچھ حصے میں قائم کرتے رہو، کوئی شک نہیں ہے کہ نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. لیکن اس کے اگلے حصے میں ہم غلطی کھاتے ہیں. وہ اگلا حصہ کیا ہے کہ چھوٹی غلطی تب تک غلطی ہوتی ہے جب وہ کبھی کبھار ہو. اگر اس غلطی کو آدمی اپنی عادت بنا لے، اس غلطی کو آدمی اپنی فطرت بنا لے، اس غلطی کو آدمی اپنی روٹین بنا لے، تو جب وہ اس چھوٹی غلطی کو، صغیرہ گناہ کو اپنی روٹین بنا لے گا، اپنی عادت بنا لے گا، بار بار کرتا رہے گا، بإصرار کرتا رہے گا، بتکرار کرتا رہے گا، تو مفسر قرآن عم مزاد رسول جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا یہ فتویٰ ہے، جن کو اللہ کے نبی نے یہ دعا دی تھی کہ اللہ جو میرے اوپر قرآن اتارا ہے اس کا فہم عبداللہ بن عباس کو پوری طرح عنایت فرما دے. سب سے بڑے مفسر قرآن، اللہ کے پیغمبر کے بعد صحابہ میں سے، جن کا ایک پورا سکول تھا مکی زندگی میں، باقاعدہ صحابہ بھی ان سے تفسیر سیکھتے تھے، اور جن کے بارے میں بعض ائمہ نے لکھا ہے کہ جناب عبداللہ ابن عباس جب قرآن کی تفسیر کرتے تھے، وہ لوگ جن کو عربی زبان سمجھ میں نہیں آتی، فارسی اور ترکی بھی بعض دفعہ ان کی زبان کی تاثیر کو دیکھ کر مسلمان ہو جاتے تھے. جناب عبداللہ ابن عباس نے کیا فتویٰ دیا؟ کہا لا کبیرۃ مع الاستغفار، اگر توبہ کر لی جائے تو کوئی گناہ کبیرہ نہیں رہتا، ولا صغیرۃ مع الاصرار، اگر عادت بنا لی جائے تو کوئی گناہ صغیرہ نہیں رہتا. توبہ ہو جائے تو کوئی کبیرہ کبیرہ نہیں ہے، اور اگر عادت بن جائیں چھوٹے گناہ تو پھر کوئی صغیرہ صغیرہ نہیں ہے. ہماری اسلامی تاریخ کی جن شخصیات سے میں قرآن کا طالب علم سب سے زیادہ متاثر ہوں، صحابہ اور تابعین کے بعد، ائمہ اربع کے بعد، ان میں شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا نام سر فہرست ہے. مجاہد بھی تھے، مفسر بھی تھے، محدث بھی تھے، عالم بھی تھے، حکمرانوں کے سامنے ڈٹ کے بات کرنے والے بھی تھے، جیل کی سلاخوں کے پیچھے جا کر بھی کلمہ حق کہنے والے بھی تھے، حتیٰ کہ عین جیل کی حالت میں ان کا بھائی کہتا ہے کہ ہم نے 50 دفعہ قرآن کا دور مکمل کیا تھا. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا فہم دین بڑا عظیم ہے. ہم نے اپنے دین کو غلط طریقے سے پیش کیا ہے اور غلط طریقے سے اسے سمجھا ہے. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بعض دفعہ کبیرہ گناہ اتنا جرم نہیں ہوتا جتنا صغیرہ گناہ کو عادت بنا لینا جرم ہو جاتا ہے. پھر وہ اس کی مثال دیتے ہیں، کہتے ہیں اگر ایک شخص سے زنا ہو گیا، یہ کبیرہ گناہ ہے، جب اس سے زنا ہوا وہ شرمندہ ہوا، اس نے توبہ کی، اس نے آنسو بہائے، اس نے رب کریم سے معافی مانگی. فرماتے ہیں بعض دفعہ توبہ کی وجہ سے، آنسو کی وجہ سے اس کے دل میں وہ عاجزی پیدا ہو جاتی ہے، وہ شکستگی پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ اپنے آپ میں، رب کے سامنے اپنے آپ کو اتنا ذلیل اور حقیر محسوس کرنے لگتا ہے کہ اللہ اس کیفیت کی وجہ سے
उसे वो मकाम दे देता है इस सच्ची तौबा की वजह से कि शायद उससे गुनाह ना हुआ होता तो उसको वो मकाम ना मिलता। इसके बरक्स एक शख्स जिना नहीं करता लेकिन उसको आदत है बुरी निगाह की, उसको आदत है लोगों की इज्जतों के साथ गपशप करने की, उसको आदत है कभी इसकी बहन को छेड़ा, कभी उसकी बेटी के पीछे पड़ा रहा, कभी उस बहू के सामने उसको बुरी निगाह से देखता रहा, कभी उसके साथ गलत ताल्लुक, कभी उसके साथ गलत बातें, कभी उसके साथ गलत बातें, कभी उसके साथ गलत बातें, और उसने इसको आदत बना लिया है। और वो समझता है कि मैं कौन सा बड़ा गुनाह करता हूँ, मैं तो बात ही करता हूँ, मैं तो देखता ही हूँ, मैं तो गपशप ही करता हूँ, मैं तो बातें ही करता हूँ, मैं तो माशके की हद तक ही रहता हूँ, मैं तो शायरी और गजल की हद तक ही रहता हूँ। शेखुल इस्लाम इमाम इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह फरमाते हैं इसकी बुरी आदत की वजह से जो इसके दिल में सख्ती पैदा हो जाती है, जो इसके दिल में अल्लाह की अजमत खत्म हो जाती है और अल्लाह की नाफरमानी को यह नाफरमानी ही नहीं समझ रहा होता, जब वो इसको आदत बना लेता है तो इसका जुर्म एक दफा जिना करके तौबा करने वाले से बड़ा हो जाता है। इस गलत फहमी में भी हमें फहमे दीन से बहुत दूर किया है और हमने आज इसी गलत फहमी ने हमारे नौजवानों को कहां खड़ा कर दिया, उनके मोबाइल, उनके मेमोरी कार्ड, उनके लैपटॉप, उनके सारे के सारा डाटा हमारे स्कूल, हमारे कॉलेजेस, हमारी यूनिवर्सिटी, हमारे चौक, हमारे चौराहे, हमारी गलियां, हमारे मोहल्ले, हमारे टीवी, हमारे चैनल्स, हमारे यूट्यूब के मुख्तलिफ किस्म के चैनल्स, हमारी वेबसाइट के पेजेस, हमारे फेसबुक के सफहात, सारे के सारे इसी गंद ही से दुबरे हुए हैं। बेशक वो पाकीज़ा लोग हैं, कबीरा गुनाह नहीं करते हैं, हमारा हुस्ने ज़न होगा उनके बारे में, लेकिन जब 24 घंटों में से आप 7-8 घंटे इस गंद के अंदर गुजारेंगे तो अल्लाह की निगाहों में आपकी क्या अहमियत होगी। इमाम इब्ने क़य्यिम अल-जौज़िया रहिमहुल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं आपकी दुकान का वो मुलाजिम जो दुकान पे नहीं आया, बाज़ दफा उसका जुर्म छोटा होता है उस मुलाजिम से जो दुकान पे आकर भी आप कहते हैं ऐसे करो वो उल्टा करता है, आप कहते हैं ऐसे करो वो उससे उल्टा करता है, छोटी छोटी बातों में आपको सारा दिन परेशान करता रहता है। वो एक दिन गैर हाजिर रहने वाला मुलाजिम बाज़ दफा आपको उस मुलाजिम से अच्छा लगता है जो 10 घंटे ड्यूटी भी देता है, तो कभी इधर से तंग करता है, कभी उधर से तंग करता है, कभी इस चीज को छेड़ता है, कभी उस चीज को छेड़ता है, कभी यहां से टीज करता है, कभी वहां से टीज करता है। इमाम इब्ने क़य्यिम अल-जौज़िया रहिमहुल्लाह ताला के एक मिसाल की रोशनी में मैं दीन का तालबे इल्म अर्ज करता हूं कि कबीरा गुनाह करके तौबा कर जाने वाला और गैर हाजिरी एक रकम करवा लेने वाला उससे बड़ा मुजरिम होता है बाज़ दफा वो इंसान जो हर वक्त ही छोटे छोटे गुनाहों में अल्लाह की नाफरमानी करता रहता है और परवाह भी नहीं करता है। बाज़ दफा वो छोटा गुनाह जुर्म नहीं होता, उस छोटे गुनाह के बाद जो आपकी फीलिंग्स हैं, जो आपके जज्बात हैं, जो आपके दिल में अल्लाह की कदर है, जो आप ये महसूस करते हैं कुछ नहीं हुआ, क्या हो गया, मैंने क्या किया है, इससे क्या फर्क पड़ता है, गोया कि आप अल्लाह की अजमत को उस वक्त चैलेंज कर रहे होते हैं। तो ये कैफियत इस तरह के अल्फाज उस छोटे गुनाह को भी बड़ा बना देते हैं। और पांचवी बात ये भी जहन में रखिए कि बाज़ दफा वो गुनाह छोटा होता ही नहीं, हम उसे छोटा समझ रहे होते हैं, वो बड़ा होता है। वो छोटा नहीं होता, वो बड़ा होता है। सैयदा आयशा सिद्दीका ताहिरा मुतहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व अर्ज़ाहा तशरीफ फरमा है
तबसरे होने लगे। हमारी माँ जी सफिया के बारे में इतनी सी बात कही, इन्नहा लकसीरा, वो तो ठिगनी सी है, ठिगनी सी, छोटे कद की। कालत औ फअलत हकज़ा, या कहा या इशारा किया। आपने इरशाद फरमाया, लकद कुलति कलिमा लो मुज़िजत बिमा अलबहरि लमज़जतहु, आयशा तूने ऐसा बोल बोला है, समंदर के पानियों में इसे डाल दिया जाए तो समंदरों के पानी भी इस बोल से जहरीले हो जाएंगे। एक शख्स गुनाहगार था, दूसरा बड़ा साले और मुत्तकी था। वो उसको समझाता रहता था, समझाया करें, फतवे ना लगाया करें, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। दाई बने, मुफ्ती ना बने, नासे बने, फतवाबाज ना बने, जहन्नम से बचाने की तड़प पैदा करें। ना ये कि हर एक को खारिज करके दीन से फतवे लगा लगा के दीन से दूर करें। तो जब वो नहीं समझा तो उसने फतवा लगाया। उसने एक दिन उसको गुनाह में देखा, का वल्लाही लन यग़फिरल्लाहु लक, मुझे अल्लाह की कसम है अल्लाह तुझे माफ कर ही नहीं सकता, कभी माफ नहीं करेगा। तो अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया, मन ज़ल्लज़ी यतअल्ला अलै, कौन है जो मेरी रहमतों पे पाबंदियां लगाता है, मैंने उसे माफ किया है और तेरे इस तकब्बुर वाले जुमले की वजह से तेरे आमाल जाया हो गए। जनाब अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, لقد تكلم بكلمة أوبقت دنياه وآخرته, उसने एक ऐसा बोल बोला कि एक बोल से उसने अपनी दुनिया भी तबाह कर ली, अपनी आखिरत भी बर्बाद कर ली। तो मेरे मोहतरम भाइयों, मेरे बुजुर्गों और मेरे अजीजों, इन तसव्वुरात को क्लियर करने की जरूरत है। आखिरी दो तीन मिनट के अंदर एक अहम तरीन बात जो अल्लाह ने एक और दिल में डाली उसे भी जहन में रखिए। छठी बात है हमारी आज की इस गुफ्तगू की कि आमाल जो है ना दो तरह के होते हैं। इमाम इब्ने क़य्यिम अल-जौज़िया रहिमहुल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जितने भी हम आमाल करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, ज़कात देते हैं, हज करते हैं, तस्बीह इस्तिग़फ़ार, इनकी दो किस्में हैं। बाज़ दफ़ा ये सिर्फ अदा होते हैं, सिर्फ अदा होते हैं। एक है कबूल उल अदा, अदा हो जाना, और बाज़ दफ़ा ये अदा भी होते हैं और इतने खूबसूरत अदा होते हैं कि हमारे लिए सवाब का बायस बन जाते हैं। अगर अदा हो गए तो ये दो सूरतें, मसलन आपने नमाज पढ़ी, रोज़ा रखा, तो उसका अदा होना यह है कि जो 30 रोज़े फ़र्ज थे आपका फ़र्ज़ अदा हो गया, 5 नमाजें फ़र्ज थीं आपका फ़र्ज़ अदा हो गया, लेकिन उनमें इतना हुसन आया ही नहीं कि वो ज़्यादा सवाब का बायस बने। बाज़ इंसान उनको इतना खूबसूरत अदा करते हैं कि उनके लिए वो सवाब का बायस बनते हैं, और बाज़ इंसान इन दोनों कैटेगरीज में आते ही नहीं, उनके आमाल नेकियों के अंदर वो खला होते हैं कि अल्लाह की तरफ से उनको न सिर्फ ये कि कबूल नहीं किया जाता, बाज़ दफ़ा उनकी अदायगी में भी एक जुर्म की कैफियत होती है। मैं मिसाल से आपको समझाऊंगा, शायद क्लियर हो जाए। एक तालिबे इल्म कमरा इम्तिहान में बैठा है, तो अब कमरा इम्तिहान में 3 घंटे का इम्तिहान है, एक जैसा पेपर है, एक ही हॉल है, एक ही बोर्ड है, एक ही एग्जामिनर है और एक ही सुपरवाइजर या निगरान है, सुप्रीडेंट है। तो क्या ख्याल है कि जो तालिबे इल्म 3 घंटे कमरे में बैठ के आए हैं, जितने भी, सबके मार्क्स बराबर हैं? नहीं,
कोई उनमें से पास है, कोई उनमें से ए ग्रेड में है, कोई बी में है, कोई सी में है पास होने वालों में, कोई उनमें से फेल भी है और कोई उनमें से यूएमसी का केस बनवा के आता है। उसने चीटिंग की, उसने अनफेयर मींस यूज किए और उसके ऊपर इतना सख्त केस बना कि 3 साल के लिए इसको एग्जाम में बैठने की इजाजत नहीं है। हमारी नमाजें, हमारे रोजे और हमारी हज्जों की कैफियत भी यही होती है। हमारे सलफ सालहीन तो इस मामले में अल्लाह की अजमत, उसके जलाल को, सबसे बड़ा मसला हमारा ये भी है कि हमने अल्लाह की अजमत को नहीं समझा। हमारा हाल उन आराबियों वाला है जो कलमा पढ़ के शान जितलाते थे कि हम मुसलमान हुए हैं और अल्लाह ने उनसे कहा था ला तमन्नु अलैया इस्लामकुम बलिल्लाहु यमन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान। जो ईमान वाले लोग होते हैं उनकी ये कैफियत नहीं होती, उनकी कैफियत ये होती है जान दी हुई उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। याद है आपको उस हाजी का हज जिससे अल्लाह ने ये कहा था وَمَتْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لَهُ। तेरा खाना, तेरा लिबास, तेरा पीना हराम का है, मैं कैसे तेरी दुआओं को कबूल कर लूं। याद है आपको वो हदीस कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशाद फरमाया إِنَّ الْعَبْدَ لَيُصَلِّي وَلَا يُكْتَبُ لَهُ مِنْ صَلَاتِ إِلَّا عُشْرُهَا تُسْعُهَا ثُمُنُهَا سُبُعُهَا سُدُسُهَا خُمُسُهَا رُبُعُهَا سُلُسُهَا نِصْفُهَا। लोग नमाज पढ़ते हैं, किसी को 10वां, किसी को 8वां, किसी को 7वां, किसी को 6ठा, किसी को 5वां, किसी को 4था, किसी को 3रा, किसी को नमाज का आधा सवाब मिलता है, पूरा सवाब लेने वाले तो बहुत कम होते हैं। तो इसलिए अहले ईमान की जो कैफियत होती हैं वो खौफ और उम्मीद दोनों से मिली जुली तश्कील पाती है। उनमें वो कैफियत नहीं होती जो आज हमारे मुआशरे की है। सहाबा किराम वाली कैफियत अल्लाह मुझे और आपको नसीब फरमा दे। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ मैंने आपके सामने मारूजात और गुजारशात रखी हैं अल्लाह ताला हमें इनका सही फहम अता फरमाए, सही फहम अता फरमाए। असरात तो एक अलहदा मौजू है, उस पर बाकायदा अलहदा लेक्चर की और तफहीम की ज़रूरत है। ये तो चंद बुनियादी उसूल मैंने आपके सामने रखे हैं कि इन उसूलों को भी आपने पेश नज़र रखना है, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से आपकी तवज्जो और मोहब्बत देख के शरे सदर हो रही है। एक 7वां उसूल भी जहन में रखते चले जाइए, जिस तरह से गुनाह नेकियां गुनाहों को मिटाती हैं, बस गुनाह इतने संगीन होते हैं कि वो नेकियों का सफाया कर देते हैं। तो इनकी तो आपस में कश्मकश जारी रहती है, फिर उसके बाद कहीं रिजल्ट अनाउंस होना होता है, कितने गुनाह थे, किस दर्जा संगीन थे, किस नौइयत के थे, क्या उनकी कैफियत थी, कितनी नेकियां थीं, किस दर्जा की थीं, क्या उनकी कैफियत थी। याद है ना आपको वो हदीस, अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया मुझे डर लगता है दब्बा इलैकुम दाउल उमम क़ब्लकुम, जो पहली उम्मतों में बीमारियां थी तुम्हारे अंदर भी पैदा हो गई हैं, अलबग़ज़ा व शहना बुग़्ज़ कीना हसद वही अलहालिका, ये तो उस तरह की तरह सफाया ही कर देती हैं। मैं ये नहीं कहता कि बालों का सफाया करती हैं, आपने फरमाया दिल की ये कैफियतें कि वो बुग़्ज़ हसद कीने से भरा रहता हो, ये तो नेकियों का सफाया कर देती, नेकियों का सफाया कर देती। तो ये बातें भी जहन में रखनी चाहिए। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह
हम मायूस नहीं होंगे, ना मायूसी फैलाना मकसूद है, हकायक से आगाह करना मकसूद है कि हमें नेकियों और बुराइयों के सही तसव्वुरात से आगाह होना चाहिए और उसके मुताबिक हमारे अंदर दीन का फहम होना चाहिए और अल्लाह की इतनी अजमत दिलों में होनी चाहिए कि जब हम गुनाह करने लगें तो सलफ सालहीन का ये कौल याद आ जाए, ये ना देखो गुनाह छोटा है या बड़ा, ये देखो जिसकी नाफरमानी हो रही है वो हस्ती बहुत बड़ी है, उसकी शान बड़ी आली है और उसका मकाम बड़ा बुलंद है। ये एहसासात और कैफियात अल्लाह